अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक। और हम सब भी ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलें जी, आज की रेसिपी मेरी कुछ इस तरह है कि वली की तबीयत ठीक नहीं थी, तो उसको चाहिए शोरबा या चिकन का और साथ मटर पुलाव। तो उसके लिए ये मैं तैयार कर रही हूँ, तो चलें साथ साथ आपको भी दिखाती हूँ। तो चलें जी, आज आपको मैं टूर करवाने लगी हूँ अपने कुछ बर्ड्स का, तो आइए देखते हैं।
ही मुझे कुछ लीमू की ज़रूरत थी, तो आए लीमू थोड़े से लेते हैं लॉन में से। नाम क्या आपका? अब्दुल हसीब। तो चलिए जी, ये लिस्ट वगैरह मेरी कंप्लीट हो चुकी है और ये अब्दुल हसीब साहब की शॉप है, तो आप लोग भी आएँ यहाँ पे। बहुत अच्छी माशाल्लाह वैरायटी है इनके पास, ज़रूर परचेज़ करें यहाँ पे।